आज हम देखेंगे फ़ोटो ब्लेंडर ऐप कैसे यूज़ करें, फ़ोटो ब्लेंडर ऐप कैसे चलाएं। तो ये भी एक फ़ोटो एडिटिंग ऐप है जिसमें आप अपनी फ़ोटोज़ को, अपनी इमेजेस को क्लिक कर सकते हैं। इसमें गैलरी से भी आप इमेजेस को इंपोर्ट करके एडिट कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर में आना है। उसके बाद आपको टाइप करना है फोटो ब्लेंडर। तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं फोटो ब्लेंडर ऑटो फोटो मिक्सचर एंड फोटो एडिटर लिखा हुआ है। आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना है। ये है इस ऐप का लोगो, आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना है। मैंने इंस्टॉल कर लिया है। अब हम ऐप को ओपन करते हैं। तो आप जैसे ही ऐप ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको इमेज को एडिट करने के लिए तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है एक्सपोजर ब्लेंड का, उसके बाद आपको कलर ब्लेंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उसके बाद आपको बैकग्राउंड ब्लेंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हम एक्सपोजर वाला ऑप्शन देख लेते हैं। तो आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको कैमरे से अगर अपनी इमेज को क्लिक करना है तो आप क्लिक कर सकते हैं, या तो आप गैलरी से भी यहाँ पे इमेज को इंपोर्ट कर सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे गैलरी से एक इमेज इंपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आप जैसे ही गैलरी से इमेज को इंपोर्ट करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, आप नीचे फ्रेम के साइज भी सेट कर सकते हैं। ऊपर आप अगर इमेज का मिरर इमेज चाह रहे हैं तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आप मिरर इमेजेस इसकी चेंज कर सकते हैं। अगर आप इसको रोटेट करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे इसको रोटेट कर सकते हैं। उसके बाद जब यहाँ पे आपकी क्रॉपिंग कंप्लीट हो जाए तो आपको ऊपर राइट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप जैसे ही राइट पे क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको थीम्स आ रही हैं, बहुत सारी दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ पे आप थीम को नीचे अलग अलग ऑप्शन यूज करके चेंज भी कर सकते हैं। तो ऊपर की जो थीम्स हैं, जो 3 सर्कल्स दिखाई दे रहे हैं, उनको आप नीचे से चेंज कर सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे जैसे जैसे मैं क्लिक करता जा रहा हूँ तो ऊपर के जो थीम्स है वो चेंज होते जा रहे हैं। तो यहाँ पे आप नीचे के जो सर्कल्स हैं, यहाँ से आप अपनी थीम को सिलेक्ट कर लीजिए, किस थीम में आपको अपनी इमेज को एडिट करना है। उसके बाद आपको ऊपर जो सर्कल दिखाई दे रहा है तो आप किसी भी एक सर्कल में क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं आपकी जो इमेज है वो उस थीम के अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट हो गई है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अल्फा है, फिर क्रोमा की है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से अलग अलग थीम्स यहाँ पे और भी इसमें लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप इंटेंसिटी भी इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो बार है आप इसको इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे थीम की इंटेंसिटी इंक्रीज और डिक्रीज हो रही है। यहाँ पे जब आपकी ये वाली एडिटिंग कंप्लीट हो जाए तो आपको ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो इमेज है वो आपकी गैलरी में डाउनलोड होकर सेव हो जाएगी। यहाँ पे हम इसका सेकंड ऑप्शन जो है वो यूज करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको कलर वाले ऑप्शन पे जाना है, जो मिड में है आप उस पर क्लिक करेंगे। आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो सेम यहाँ पे फिर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक कैमरे का, एक आपको गैलरी का। तो यहाँ पे अभी मैं गैलरी से एक इमेज इंपोर्ट कर ले रहा हूँ। यहाँ पे भी सेम आपको इमेज को क्रॉप करने के ऑप्शन मिल जाएंगे। तो जब यहाँ पे आप क्रॉपिंग कंप्लीट कर लें तो आपको ऊपर राइट पे क्लिक करना है। राइट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे आपको ब्लेंड का एक ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे आप ब्लेंड पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अब आप अलग अलग यहाँ पे जो थीम्स है वो चेंज कर पा रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे भी आपको इंटेंसिटी इंक्रीज और डिक्रीज करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे भी आप इंटेंसिटी इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। उसके बाद उसके आगे आपको डबल एरो दिखाई दे रहा है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे अलग अलग जो आपको कलर इफेक्ट है वो दिखाई दे जा रहे हैं। अगर आपको बैक जाना है तो यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड में बैक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इस पर क्लिक करिए तो यहाँ पे आप बैक आ जाएंगे। उसके बाद अगर आपको ओवरले का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो अगर यहाँ पे आपको ओवरले करना है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आप ओवरले वाला ऑप्शन भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे आप बहुत सारे जो कलर थीम है वो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जब आपकी एडिटिंग कंप्लीट हो जाए और अगर आपको इस इमेज को सेव करना है तो आपको ऊपर राइट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। राइट पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आप उस पर क्लिक करके और इस इमेज को डाउनलोड कर सकते हैं। अभी हम बैक चलते हैं तो यहाँ पे आप बैक पे क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ पे आपको टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप जैसे ही टेक्स्ट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आप अलग अलग टेक्स्ट भी यहाँ पे जो फॉन्ट है टेक्स्ट के अलग अलग, या जो इसमें फॉर्मेट्स हैं वो आप यहाँ पे अलग अलग टेक्स्ट के फॉर्मेट भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप जब यहाँ पे एडिटिंग कंप्लीट कर लें तो आपको ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद अब हम इसका थर्ड ऑप्शन देख लेते हैं। तो यहाँ पे बैकग्राउंड वाला जो है वो थर्ड ऑप्शन है। आप इस पर क्लिक करके इमेज को इंपोर्ट करके फिर हम देखते हैं इसको एडिटिंग कैसे करनी है। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको बैकग्राउंड वाले में भी नीचे आपको थीम्स मिल जाएंगी। तो यहाँ पे आप थीम्स चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे भी आप जो भी आपकी थीम है उसकी इंटेंसिटी इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। तो आपको इमेज पे पहले क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको 2 बार दिखाई दे रहे हैं। तो आप यहाँ पे आप इन बार का यूज करके अपनी इमेज को यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। जब यहाँ पे आपकी एडिटिंग कंप्लीट हो जाए तो आपको ऊपर डाउनलोड पे क्लिक करना है और आपकी इमेज जो है वो आपकी गैलरी में डाउनलोड हो जाएगी। तो दोस्तों, आपने देखा कैसे हमने फोटो ब्लेंडर ऐप का यूज किया। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करिए। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।